नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल कुकिंग टाइम विद विंध्या। बाहर बारिश हो रही हो, गर्मा गर्म चाय कप में हो और प्लेट में हो लच्छा ओनियन पनीर पकोड़े, फिर लाइफ में और क्या चाहिए यार। ये रेसिपी सिर्फ एक स्नैक ही नहीं, हर चाय प्रेमी की दिल की धड़कन है।
ना सैंडविच, ना समोसा, ना ब्रेड पकोड़े का रोला। आज दिल मांगे कुछ ऐसा जो हो कुरकुरा, मसालेदार, थोड़ा घोला। तो ले आइए प्लेट में लच्छा ओनियन पनीर पकोड़ा, सीधा किचन से दिल तक। और लीजिए, तैयार है हमारे सुपर क्रिस्पी लच्छा ओनियन पनीर पकोड़े। इन्हें चाय के साथ या ग्रीन मायोनीज या पेरी पेरी सॉस किसी के भी साथ सर्व कीजिए। आप इसे हरी चटनी या टमाटर सॉस के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। मिलती हूँ जल्दी ही एक और नई सुपर टेस्टी इजी घर के सामान से तैयार होने वाली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching my video. Do like, share and subscribe.